एएनसी घाटकोपर ने डोंगरी से 3600 कोडेलाइन फास्फेट कफ सिरप की बोतल के साथ एक शख्स को अरेस्ट किया। एंटी नार्कोटिक सेल घाटकोपर ने पेट्रोलिंग करते वक्त डोंगरी मेमनवाड़ा अतार गली मियां अहमद चौटनी मार्ग नसीम मंजिल के सामने कोडेलाइन फास्फेट कफ सिरप की तस्करी करने वाले को एमोकोफ कफ सिरप की 120 बोतल के साथ अरेस्ट किया। एएनसी ने जिसे अरेस्ट किया उसका नाम है मोहम्मद अरशद मोहम्मद अकरम शेख, जिसकी उम्र 23 साल बताई जा रही है। आरोपी अरशद से इन्वेस्टिगेशन करने पर नसीम बाग मंजिल से एमोकोफ सिरप की 3600 बोतल और बरामद हुई। एएनसी घाटकोपर ने 3600 एमोकोफ कफ सिरप की बोतल के साथ 14,40,000 कैश भी सीज किया है। आपको बता दें, कफ सिरप को नशे के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस केस अंडर द सुपरविजन ऑफ ज्वाइंट सीपी मिलिंद भरवे, वर्षा प्रभु, डीसीपी नार्कोटिक दत्ता नरावरे, टीम ऑफ एएनसी घाटकोपर यूनिट पीआई लता सुतार, एपीआई नीलेश भालेराव, फरीद खान, सचिन पलवे, चिक्की कांस्टेबल रावेद शिंदे।